अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है हारिस। आप देख रहे हैं मेरा चैनल मेडिकल एंड टिप्स। चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक आपको पता लग गया होगा। उम्मीद करता हूँ आप सब अपने घरों में ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे और सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। फ्रेंड्स, आपको पता है कि मौसम चेंज हो रहा है और बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ रही है आजकल, और जिसकी वजह से लोग मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा जो बीमारी है वो खांसी की बीमारी है फ्रेंड्स। खुश्क खांसी, जिसके जरिए बहुत ही ज़्यादा छाती में दर्द होता है फ्रेंड्स, और बलगम वाली खांसी। इस तरह की बहुत ही मुख्तलिफ़ किस्म की खांसी में लोग मुब्तला हैं, और मैं आपको इसी खांसी से बचने के लिए आज तरकीब बताऊंगा। आप मेरे साथ रहिएगा। और अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन पे भी दबा दें, ताकि आपको इससे रिलेटेड वीडियोस मिलती रहें। मैं आपके लिए हर रोज़ अलग-अलग किस्म की मेडिसिन और टिप्स के बारे में आपको बताता रहूँगा। चलिए फिर वीडियो को शुरू करें। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये सिरप। इसका नाम है इको कफ। आप इसका नाम देख सकते हैं, आपको साफ नज़र आ रहा होगा इसका नाम फ्रेंड्स। इको कफ ये कंप्लीट कंट्रोल है कफ के लिए फ्रेंड्स। ये खुश किस्म की खांसी और जो बलगम वाली खांसी है उसके लिए, और हर किस्म की खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है फ्रेंड्स। और ये हर लिहाज से रजिस्टर है, बिल्कुल रजिस्टर है फ्रेंड्स। आप ये देख सकते हैं, ये देखें आप, इसका ट्रेडमार्क नंबर भी देख सकते हैं फ्रेंड्स। और ये बहुत ही सस्ता है, आप इसको अफोर्ड कर सकते हैं आसानी के साथ। और फ्रेंड्स, इसकी पैकिंग में आपको दिखा देता हूँ। ये प्लास्टिक की बोतल में है और इसका ट्रेडमार्क नंबर जो है वो है 372612। क्योंकि मैंने आपको ये ट्रेडमार्क इसलिए फ्रेंड्स बताया है ताकि मार्केट में 2 नंबर किस्म की मेडिसिन भी बहुत ज़्यादा आती हैं, ताकि आप उससे बच सकें। और फ्रेंड्स, अगर आपका बच्चा 2 से 6 साल के अंदर है तो उसको 1 चमचा आपने दिन में 2 मरतबा देना है, ठीक है। और अगर आपका बच्चा 6 साल से 12 साल तक है तो फ्रेंड्स आपने उसको 1 चम्मच जो है वो 2 मरतबा देना है। और अगर आपका बच्चा 6 साल से बड़ा है और बालिग है तो आपने उसको 2 चमचे 2 टाइम देने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इंशाल्लाह आपको इसके साथ बहुत ही ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। ये बहुत ही ज़्यादा कारगर है फ्रेंड्स। ये मैंने खुद भी इस्तेमाल किया हुआ है, इसलिए फ्रेंड्स मैं वही मेडिसिन आपके लिए लेके आऊँगा जो मैंने खुद इस्तेमाल किया और जिसके बारे में मुझे बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है। आप देख सकते हैं इसका नाम, ये देख लें आप, इको कफ, ठीक है फ्रेंड्स। आप इसको इस्तेमाल ज़रूर करिएगा। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट सेक्शन में भी मुझे ज़रूर बताइएगा इसको इस्तेमाल करके। इंशाल्लाह आपको इसके साथ बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन पर भी दबा दें, ताकि आपको रोज़ इसके मतलब मेडिसिन के मतलब और टिप्स के मतलब आपको कोई ना कोई वीडियो मिलती रहे। मेरी हर वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद होगी फ्रेंड्स। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।